मुझे मिला है डक्टेबल एसी का ड्रेन का काम। चलिए देखते हैं। यहाँ पे देखिए पानी की वजह से पूरा फॉल्सलिंग टूट के गिर रहा था, तो हम लोग क्या करेंगे, होल करेंगे मशीन के हिसाब से। स्लोप देख लेंगे, जितना पे स्लोप मिलेगा उतना ही पे होल कर रहे हैं भैया, मशीन चला रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए होल होने के बाद हमने क्या किया, पैप डाल दिया। पैप को डाला है सीधा एकदम वहां तक जहां पे ड्रेन का जोड़ना है। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक एल्बो जोड़ना है, ठीक है। एल्बो, अब पहले वाला पैप को हम लोग हटा देंगे क्योंकि पहले वाले पैप की वजह से स्लोप नहीं मिल रहा था। अब देखिए यहाँ पे ड्रेन में एल्बो नहीं घुस रहा है, बहुत प्रॉब्लम है। ये देखिए यहाँ मैंने जुगाड़ बैठाया है, इसमें आग जला के डायरेक्ट क्या करूंगा, फिक्स कर दूंगा। यहाँ पे देखिए फिक्स हो चुका है। अब क्या करेंगे, जो पैप है इसको जोड़ने के बाद डायरेक्ट बाहर गिरा देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं पैप पूरा कोने तक चल गया, हमारा पैप बाहर आ चुका है। अब इसको नीचे तक लेके जाएंगे, ठीक है। नीचे करने के बाद देखिए नीचे मैंने उतार दिया। अब पानी देखिए कितने अच्छे से गिर रहा है। ऐसे वीडियो देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें।